1958 में जब डेनमार्क में चंद साइंसदानों ने दो पालतू बंदरों के ब्लड सैंपल से कुछ एक्सपेरिमेंट किए, दुनिया में हलचल उस वक्त मची जब 1970 में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में एक 9 माह के बच्चे के जिस्म पर कुछ अजीब से दाने नमूदार हुए। मेडिकली चेकअप के बाद ये इंकशाफ हुआ कि इस बच्चे में एक नया वायरस शामिल हो गया है। तहकीकात के बाद मालूम हुआ कि ये वायरस बंदर और गुलहरी से इंसान में ट्रांसफर हुआ है। साल 1970 से 2003 तक ये वायरस ना होने के बराबर था, मगर जल्द ही ये वायरस दिन ब दिन बढ़ता चला गया। 2003 में ये मगरबी अफ्रीका और अमेरिका में मुंतकिल हो चुका था। 2003 से ही मुख्तलिफ इंसानों में ये वायरस तेजी से फैलने लगा, जिसे मोंकी पॉक्स का नाम दिया गया। मई 2022 में यह वायरस अचानक से फिर नमूदार होने लगा, जिसे मंकी पॉक्स के बजाय अब एम पॉक्स का नाम दिया जा रहा है। वायरस की वजह से दिन ब दिन इजाफा होने की बिना पर WHO ने डिक्लेयर कर दिया कि कोरोना के बाद यह वायरस दुनिया का दूसरा बड़ा वायरस है। जनवरी 2022 से अगस्त 2024 तक ये वायरस दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में फैल चुका। अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक इस वायरस के फैलने की मुख्तलिफ वजूहात हैं। पहली वजह ये गुलहरी और बंदरों के करीब रहने की वजह से इंसान में ये वायरस मुंतकिल हो सकता है। कोई भी ऐसा शख्स जिसको ये वायरस हो चुका है, उसके करीब रहने से, गले मिलने से, हाथ मिलाने से या उसके साथ रहन सहन रखने से ये वायरस आप में भी मुंतकिल हो सकता है। पूरी दुनिया में तकरीबन 60% लोग आज भी गरीब हैं और गरीबी की वजह से ही वो पुरानी सब्जियां और फल का इस्तेमाल करते हैं, जिसे हम आम जुबान में बासी फल भी कह सकते हैं। इस वायरस के बढ़ने का एक कारण बासी फल का इस्तेमाल, पुराने और गंदे कपड़ों के इस्तेमाल से भी ये वायरस हो सकता है। अगर आप इस वायरस का शिकार हो चुके हैं तो इसके कुछ सिम्टम्स हैं जो शुरुआती दिनों में जाहिर होते हैं। आपको 2 हफ्ते से फीवर हो सकता है, कमर दर्द हो सकता है, सर दर्द हो सकता है, पट्ठों में खिंचाव हो सकता है और आखिरी हद जो इस वायरस के इंसानी जिस्म में होने से स्किन के ऊपर, ह्यूमन बॉडी के ऊपर छोटे छोटे सफेद दाने बन जाते हैं, जिससे पानी निकलता है। कोरोना वायरस के जैसे ही ये वायरस भी ऐसे ही फैल रहा है। किसी भी इन्फेक्टेड पर्सन के करीब मत जाएं, हाथ मिलाने या गले लगने से गुरेज करें। WHO की एहतियाती तदाबीर के हवाले से इस वायरस से बचाव के लिए कुछ रूल्स रेगुलेशन बनाए गए हैं। डेली बेसिस पर आम साबुन और सैनिटाइजर के इस्तेमाल से आप इस वायरस से महफूज रह सकते हैं। आफ्टर द टॉयलेट सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें, साबुन का इस्तेमाल करें, जरासीम कश मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स जो मुख्तलिफ कंपनियों ने बनाई हुई है उनका इस्तेमाल करें, तभी आप इस वायरस से महफूज रह सकते हैं। तो ये वायरस इतना खतरनाक है, हजारों लोगों को मौत के घाट उतार दिया है। दुनिया में मुख्तलिफ मिजाज के लोग बसते हैं। अमूमन हसास मंद तबका किसी भी किस्म के खून की फुहार को या किसी भी किस्म के जख्म को देख नहीं सकता। ऐसा ही इस वायरस का कुछ इफेक्ट होता है ह्यूमन बॉडी पर, जब छोटे छोटे सफेद दाने जिससे पानी निकल रहा होता है। एक सेंसिटिव शख्स इस सीन को कभी भी अपनी आंखों से देख नहीं सकता। इंसानी जान बहुत कीमती है। खुद को और अपनी फैमिली को इस वायरस से महफूज रखने के लिए एहतियाती तदाबीर अपनाएं, मास्क लगाए रखें, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करते रहें, साबुन का इस्तेमाल प्रॉपर तरीके से करते। ऐसे तो इस वायरस से बचाव के लिए अब वैक्सीनें भी आ गई हैं, मगर जिन खित्तों में वैक्सीन दस्तयाब नहीं है उन लोगों को चाहिए कि वो साबुन और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें, मास्क लगाए रखें, ग्लव्स का इस्तेमाल करें, तो इस वायरस से महफूज रह सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें।